So this is the phone, and as you can see, let's peel it off. नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सौरभ और टेक केयर में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों आज मेरे पास है Redmi Note 5 Pro का बॉक्स और डेफिनेटली मैं इसे अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अब से हम लोग डेफिनेटली स्टार्ट कर रहे हैं Q&A। आप मुझे डायरेक्टली इस वीडियो में क्वेश्चन कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आप मुझे फेसबुक में क्वेश्चन करोगे तो डेफिनेटली फेसबुक का लिंक, ट्विटर का लिंक, सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ज़रूर जाइए वहाँ पे। आप ट्विटर में भी मुझे डायरेक्टली आप चाहो तो क्वेश्चन कर सकते हो। मैं एक डेडिकेटेड Q&A वीडियो बनाऊंगा। और अगर आपको डिफरेंट टाइप के वीडियोज़ देखना पसंद है Redmi Note 5 Pro को लेकर, प्लीज़ बताइए कॉमेंट सेक्शन में। मुझे पता है मैं बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ, तो बिना वक्त गवाए अनबॉक्सिंग स्टार्ट किया जाए। और ये रहा Redmi Note 5 Pro का बॉक्स। और जैसे कि आप देख सकते हो डिफरेंटली लिखा हुआ है Redmi Note 5 Pro। और मैंने जो वर्जन एक्चुअली परचेस किया है वो है 4GB 64GB वेरिएंट और गोल्ड कलर का है। मुझे लगता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग 4GB को ही एक्चुअली प्रेफर करेंगे, क्योंकि 6GB ज़्यादा से ज़्यादा लोग को नहीं एक्चुअली ज़रूरत है उसका। एनीवेज प्लास्टिक रैपिंग जो है यहाँ पे, इसको हम लोग खोलेंगे और देखेंगे कि इसके अंदर एक्चुअली बॉक्स के अंदर क्या है। तो बॉक्स के अंदर पहले जो है दोस्तों वो काफ़ी सरप्राइजिंग था मेरे लिए। बेसिकली मुझे पता था कि यहाँ पे हम लोगों को TPU केस मिलेगा, लेकिन बिल्कुल एक्चुअली बॉक्स खोलते ही मिल जाएगा ये मुझे पता नहीं था। तो एनीवेज अगर हम लोग TPU केस की बात करें दोस्तों तो फ्री है। अब बहुत लोग कहेंगे कि Xiaomi ने फ्री में दिया है तो क्वालिटी घटिया होगा, लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं मुझे लगा। जो TPU केस उन लोगों ने यहाँ पे दिया है मैं काफ़ी खुश हूँ इसके क्वालिटी से। और यहाँ पे है फ़ोन, शायद 2018 का सबसे अच्छा फ़ोन होगा बहुत लोगों के लिए। शायद Xiaomi का फिर से एक बेस्ट सेलर आया है। एनीवेज दोस्तों यहाँ पे कुछ पेपर वर्क्स भी है। जो मैं आपसे कह रहा था दोस्तों कि जो TPU केस यहाँ पे है उसे प्लीज़ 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 यूज़ कीजिए। और यहाँ पे जो पावर एडाप्टर या फिर चार्जर उन लोगों ने दिया है, यहाँ पे Qualcomm क्विक चार्ज 2.0 आपको नहीं मिलेगा। उसके लिए आपको सेपरेटली चार्जर खरीदना होगा। ये एक नॉर्मल चार्जर है 5 वोल्ट 2 एम्पियर का। फ़ोन जो है वो Qualcomm क्विक चार्ज 2.0 का सपोर्ट करता है। यहाँ पे दोस्तों जो क्वालिटी है ना, ये एक्चुअली चार्जिंग केबल का USB टू माइक्रो USB का ये बहुत ही घटिया है। Xiaomi यहाँ पे थोड़ा सा कॉस्ट कट कर रहा है यार। यहाँ पे दोस्तों जो सिम इजेक्टेड पिन है वो काफ़ी क्यूट है और काफ़ी छोटा है। और मैं फिर से वापस आ चुका हूँ फ़ोन को लेकर। जैसे मैं कह रहा था TPU केस ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि जो कैमरा का बम्प है ये एक्चुअली मोटोरोला के लेवल का है। तो डेफिनेटली एक TPU केस जो उन लोगों ने दिया है प्लीज़ यूज़ कीजिए, अदरवाइज़ किसी भी टाइम आपका जो कैमरा का जो ग्लास है वो टूट सकता है। इनमें दोस्तों फ्रंट में हम लोगों को मिलता है 20 मेगापिक्सल का कैमरा, सेंसर, फ्रंट फ्लैश और ईयरपीस, और एक 5.99 इंच का फुल HD प्लस डिस्प्ले और ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन्स। और दोस्तों पीछे में मिलता है, अगर हम लोग देखें तो मी का लोगो, और उसके ऊपर दोस्तों हम लोगों को मिलता है फिंगरप्रिंट सेंसर जो काफ़ी फास्ट है। और यहाँ पे मिलता है एक डुअल कैमरा सेटअप जो iPhone 10 की तरह आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों जो एक्चुअली लोअर कैमरा है, यहाँ पे नीचे जो कैमरा है वो है प्राइमरी कैमरा, जिसका रेजोल्यूशन है 12 मेगापिक्सल, और जो ऊपर में कैमरा दोस्तों उसका रेजोल्यूशन है 5 मेगापिक्सल। और यहाँ पे आपको डुअल टोन LED फ्लैश देखने को मिल जाएगा। और Xiaomi कह रहा है कि A1 का ही सेंसर यहाँ पे प्राइमरी कैमरा में यूज़ हुआ है। टॉप में आपको देखने को मिल जाएगा IR ब्लास्टर और नॉइस कैंसिलेशन मिक, और बॉटम में आपको देखने को मिल जाएगा 3.5mm हेडफोन जैक, प्राइमरी मिक, चार्जिंग कम डेटा सिंकिंग पोर्ट और एक सिंगल स्पीकर जो मुझे अच्छा नहीं लगा। एनीवेज लेफ्ट में दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा एक सिम इजेक्टर ट्रे, और यहाँ पे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ नैनो सिम कार्ड से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये एक हाइब्रिड स्लॉट है, यानी कि अगर आप SD कार्ड यूज़ करना चाहते हो तो आपको एक सिम कार्ड सैक्रिफाइस करना होगा। और राइट में यानी कि दाएं में आपको मिल जाएगा वॉल्यूम रॉकर्स और पावर बटन। अगर हम लोग वजन देखें तो दोस्तों यहाँ पे 196 ग्राम है इसका वजन TPU केस के साथ। और अगर हम लोग TPU केस को यहाँ पे ना रखें तो इसका वजन होता है 182 ग्राम्स। तो मैं आपसे कहूँगा कि 14 ग्राम्स के लिए प्लीज़ TPU केस को यूज़ कीजिए। और एंड्रॉइड का स्कोर है 1 लाख से ऊपर, लेकिन मेरा सब्सक्राइबर है लगभग 54,000, इसीलिए ज़रूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल से। और दोस्तों Note 5 Pro के इंटरनल जो है वो काफ़ी अच्छा है, लेकिन एक जगह पर मैं थोड़ा सा एक्चुअली मेरा एक्सपेक्टेशंस था कि यहाँ पे NFC आएगा, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा एक फ़ोन है, लेकिन NFC उन लोगों ने दिया नहीं है। एनीवेज चलता है दोस्तों, इस प्राइस में चलता है। शायद मेरा एक्सपेक्टेशन ज़्यादा ही है Xiaomi से, जैसे कि आपका भी है। तो दोस्तों एक बात मैं कहूँगा, डिस्प्ले के मामले में Xiaomi ने यहाँ पर बहुत अच्छा काम किया है। डिस्प्ले जो दोस्तों बहुत अच्छा है। और जैसे मैं आपको लोगों को कह रहा था कि TPU केस प्लीज़ यूज़ कीजिए। और यहाँ पे और हाँ, me.com में आपको अदर केसेस भी मिल जाएगा। एनीवेज एक अपडेट है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो एक सॉफ्टवेयर अपडेट है जहाँ पे हम लोगों को फेस अनलॉक मिल जाएगा, और यहाँ पे कुछ ऑप्टिमाइजेशन का भी अपडेट है। एनीवेज मैं OnePlus 5 के साथ फेस अनलॉक का एक कंपैरिजन बहुत जल्द करूँगा, और वो वीडियो भी बहुत जल्द आएगा।
और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो कि MIUI 9 पे चल रहा है। सिक्योरिटी पैच लेवल जो है वो काफ़ी पुराना है और एंड्रॉइड वर्जन है नोगट, अभी भी कब ऑडियो आएगा पता नहीं है। और इंटरनल स्टोरेज लगभग 51 GB का है और ये मैं मोर और लेस मैं कहूँगा ठीक ही है। 95% यूज़र्स को इससे ज़्यादा नहीं भी चाहिए तो चलता है मैं कहूँगा। और जैसे कि मैं यहाँ पे दोस्तों और एक चीज़ आप देख सकते हो कि जो एंड्रॉइड वर्जन है 7.1.1 7.1.2 भी नहीं है, शायद कोई अपडेट मिल जाएगा जहाँ पे हम लोगों को ऑडियो भी मिल जाए, लेकिन कब आएगा पता नहीं। नोगट है, इसका मतलब आप स्प्लिट स्क्रीन यूज़ कर सकते हो, लेकिन सारे के सारे जो ऐप्स है वो स्प्लिट स्क्रीन सपोर्ट नहीं करते हैं। तो दोस्तों मैं कहूँगा ओवर एंड ऑल मुझे फ़ोन काफ़ी अच्छा लगा, स्पेशली जो डिस्प्ले उन लोगों ने दिया है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब ये जो iPhone 10 की तरह दिखने वाला डुअल कैमरा सेटअप है पता नहीं कि उन लोगों ने ऐसा डिज़ाइन चूज़ किया है, शायद iPhone 10 का एक एक्चुअली लो कॉस्ट वर्जन होगा, बहुत लोग ऐसे सोचेंगे। एनीवेज दोस्तों अगर हम लोग कैमरे की बात करें तो ये जो एक्चुअली एक्शन कैमरा है ये बहुत घटिया कैमरा है, मत खरीदिए। और ओवर एंड ऑल जो डिटेल्स है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मैं आर्टिफिशियल लाइटिंग में हूँ दोस्तों, लेकिन जो ओवर एंड ऑल क्वालिटी है, जो डिटेल्स है वो मुझे काफ़ी अच्छा लगा। अब देखना होगा, मैं तो अभी भी आर्टिफिशियल लाइटिंग में हूँ, लेकिन देखना होगा ब्रॉड डे लाइट में, लो लाइट में कैसा होगा। तो डिटेल में कैमरा जो रिव्यू है वो बहुत जल्द आएगा और इन दोनों के बीच डेफिनेटली एक कंपैरिजन आएगा, तो ज़रूर वेट कीजिए, डेफिनेटली कैमरा कंपैरिजन आएगा। और ओवर एंड ऑल दोस्तों इसके बाद मैं आपको थोड़ा सा कैमरा सैम्पल्स दिखाऊंगा जो मैंने खुद लिया है फ्रंट और रियर कैमरे से। तो दोस्तों यहाँ पे था वो आर्टिफिशियल लाइटिंग में खींचा हुआ पिक्चर जो काफ़ी अच्छा था, मैं कहूँगा काफ़ी डिटेल्स था। यहाँ पे ब्रॉड डे लाइट में मैंने कुछ पिक्चर खींचा है और ये एक्चुअली नॉर्मल मोड में है और ये है पोर्ट्रेट या फिर फेक बोके जिसे मैं कहता हूँ, फेक बोके मोड में। और जो बोके है दोस्तों मुझे लगता है कि ये अभी भी उसमें थोड़ा सा काम करना चाहिए Xiaomi को, बोके जो उन लोगों ने दिया है वो अच्छा नहीं है। और HDR मोड में दोस्तों काफ़ी अच्छा मुझे एक्चुअली रिजल्ट मिला, काफ़ी अच्छा डिटेल्स मुझे यहाँ पे देखने को मिला। फ्रंट कैमरे में दोस्तों आप पोर्ट्रेट मोड यूज़ कर सकते हो, यानी कि सॉफ्टवेयर बेस्ड बोके, और वहाँ पर भी आप यहाँ पे देख सकते हो मैं प्रतीक हूँ यहाँ पे, और जो बोके है वो मुझे लगा कि कभी कभी बार एक्यूरेट नहीं है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको अनबॉक्सिंग वीडियो अच्छा लगा। और ये है फ़ोन, मैं अभी भी TPU केस यूज़ कर रहा हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ कि TPU केस यूज़ कीजिए। एनीवेज दोस्तों आपसे मैं थोड़ा सा एक इन्फॉर्मेशन बता दूँ कि जब मैंने अपडेट किया था फेस अनलॉक के लिए, अपडेट हो चुका है, उसका वीडियो भी एक्चुअली बन चुका है। तो अपडेट के बाद जो सिक्योरिटी पैच लेवल था 2017 5 दिसंबर का वो चेंज नहीं हुआ है। एंड्रॉइड वर्जन भी 7.1.1 ही है दोस्तों, वहाँ पे कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। इसका मतलब शायद हम लोगों को और भी ज़्यादा वेट करना पड़ेगा नेक्स्ट सिक्योरिटी पैच लेवल अपडेट के लिए। तो दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि बहुत सारे कंपैरिजन, बहुत सारे डिफरेंट वीडियोस आएगा इस फ़ोन के साथ दूसरे फ़ोन्स का, जैसे कि A1 के साथ नॉर्मल जो एक्चुअली कंपैरिजन होता है वो आएगा, स्पीड टेस्ट का आएगा, कैमरा कंपैरिजन आएगा। Honor 9 लाइट के साथ नॉर्मल का जो एक्चुअली कंपैरिजन होता है वो आएगा और उसके साथ कैमरा कंपैरिजन आएगा। मेरा जो Honor 9 लाइट है वो 3GB वर्जन है, तो वहाँ पे स्पीड टेस्ट में नहीं करूँगा। और OnePlus 5 के साथ भी कुछ कंपैरिजन आएगा, तो प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ और इस वीडियो को डेफिनेटली शेयर कीजिए आपके दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी पता चले कि बहुत सारे वीडियोस आएगा। और हाँ, और एक बात आप लोगों ने मुझे एक्चुअली रिक्वेस्ट किया था कि क्विक चार्ज का जो एक्चुअली चार्जर है Xiaomi का, जो mi.com में अवेलेबल है, क्या उसके ऊपर एक वीडियो बनाने का है। तो दोस्तों मैंने एक्चुअली कल देखा है वो आउट ऑफ स्टॉक है, तो मैं खरीद नहीं सकता हूँ, सॉरी फॉर दैट। और मेरे पास ऐसा कुछ पावर बैंक भी नहीं है जो क्विक चार्ज 3.0 या फिर क्विक चार्ज 2.0 वो सपोर्ट करे, तो सॉरी फॉर दैट। अगर वो स्टॉक में आ जाए तो मैं डेफिनेटली खरीदूंगा और आपको मैं वीडियो भी दे दूंगा। और हाँ, ये फ़ोन मैं रख रहा हूँ, तो डेफिनेटली कस्टम रॉम्स, डेवलपमेंट सब कुछ हम लोग कवर करेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा। अगर आपको अच्छा लगा तो आप जानते हो क्या करना होगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और आप मुझे प्लीज़ बताइए कि आप कैसे वीडियो सीखना चाहते हो Note 5 Pro को लेकर, और क्या अच्छा अगर नहीं लगा तो आप जानते हो क्या करना होगा, लेकिन मुझे उम्मीद है आप लोग नहीं करोगे। और अगर चैनल में नए हो जरूर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल से, बेल बटन को जरूर दबाइए ऐसे और वीडियोस के नोटिफिकेशंस के लिए। और तब तक के लिए अलविदा, आपसे फिर मुलाकात होगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में।